औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं इम्तियाज़ शाहिद आपसे मुखातिब हूँ। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, तकरीबन 1 घंटे पहले मैंने एक वीडियो अपलोड की थी केनाल पटवारियों के एग्ज़ाम के सिलसिले में। उसमें बताया था कि इस मरतबा पैटर्न क्या होगा और साथ ये भी बता दिया था कि प्रोफिशिएंसी टेस्ट जो है वो ख़त्म कर दिया गया है। तो उसमें थोड़ी सी कन्फ्यूजन एक और आ रही है कि आपके इत्तला के लिए ये अर्ज़ है कि प्रोफिशिएंसी टेस्ट ख़त्म किया गया है। जो टेस्ट था स्पीड का कंप्यूटर पे जो आपका होना है, जिसमें आपकी स्पीड चेक होगी टाइपिंग की, वो होगा। सिर्फ प्रोफिशिएंसी टेस्ट ख़त्म किया गया है, स्पीड टेस्ट ख़त्म नहीं किया गया और ये होगा आपका एग्ज़ाम के बाद। तो इसके लिए आप तैयारी जारी रखें। दूसरी जो बात है, एक अक्सर कैंडिडेट मुझसे पूछ रहे हैं कि करंट अफेयर हम कहाँ से तैयार करें, क्योंकि इतनी जल्दी करंट अफेयर मैसर नहीं होंगे रिटन टेस्ट में, रिटन फॉर्म में। तो उनके लिए मैं इत्तला देना चाहता हूँ कि आपके लिए मैंने करंट अफेयर अपलोड कर दिए हैं। जुलाई के भी हो गए हैं, जून के भी हो गए हैं। इसके बाद मैं अगस्त के भी करूँगा, इंशाल्लाह ताला विदान डेट कर दूँगा। और उसके बाद जब भी आपका एग्ज़ाम होगा उससे 1 हफ़्ते पहले या 3-4 दिन पहले करंट अफेयर अपडेट आपको मैं यूट्यूब पे दूँगा। अच्छा, कुछ लोग ये सवाल कर रहे हैं कि ये जो करंट अफेयर हैं वो कितने ड्यूरेशन के होने चाहिए। तो एग्ज़ाम से तकरीबन 3 महीने के जो पहले करंट अफेयर्स हैं वो काउंट करते हैं, इसलिए कम से कम 3 महीने जो पहले के करंट अफेयर्स हैं वो आपने तैयार करके जाना है। फ़िलहाल के लिए इतना ही काफ़ी है। जब भी आपके एग्ज़ाम की डेट डिसाइड होगी मैं दोबारा आके आपको आगाह कर दूंगा इसी चैनल पे। तो इस सिलसिले में आप सब्सक्राइब भी करें मेरे चैनल को, और जो इत्तलात आपको यहाँ आती हैं, वीडियोस आती हैं, आप उसको शेयर भी करें अपने ग्रुप्स में और अपने दोस्तों में भी करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इससे मुस्तफ़ीद हो सकें। इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।